आपका स्वागत है गौरव टाइपिंग कंप्यूटर सेंटर में। जिस तरह से कुछ दिन पहले बिहार सिविल कोड का सेमिनार रखा गया था, उसी तरह से कल संडे को भी सेमिनार रखा गया है शाम में 4 बजे से 6 बजे तक। और सिविल कोड स्पेशल बैच ओपन टेस्ट, कल जो टेस्ट होने जा रहा है, कल ओपन टेस्ट रहेगा और जितने भी विद्यार्थीगण हैं सभी लोग ये टेस्ट में भाग लें और अपना रिजल्ट सुनिश्चित करें।